क्या आप भी जानना चाहते हैं कि हर कॉन्टैक्ट पर अलग अलग रिंगटोन कैसे लगेगा? तो चलिए आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं। अपने फोन का कॉन्टैक्ट ऐप खोलें, किसी एक कॉन्टैक्ट को खोलें, ऊपर साइड में बने 3 डॉट पर क्लिक करें या उस कॉन्टैक्ट की सेटिंग खोलें। थोड़ा स्क्रॉल करते ही आपको रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई देगा। उस पर क्लिक करके अपना मनपसंद गाना सेलेक्ट करें और सेट कर दें। इसी प्रकार आप हर एक कॉन्टैक्ट पर अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हैं। और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें संदीप मोबाइल वर्ल्ड को। धन्यवाद।